बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज मैं आया हूँ एक केटल फार्म पे और शेख रशीद केटल फार्म के नाम से ये केटल फार्म है। इनके पास माशाल्लाह बछड़े भी होते हैं और बाकी इनके पास गाय भी है, लेकिन माशाल्लाह कुर्बानी के लिए इनके पास वीआईपी बछड़े हैं, वो आपको दिखाएंगे चला कर। और जो भी चैनल पे नए हो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर ले और जो भी साथ में बेल आइकन दबाए हर नई अपडेट्स के लिए। बाकी की लोकेशन है मरीड चेक पोस्ट नंबर 2 से अंदर जो रास्ता आता है, जो फार्म बने हुए इधर ही है। तो नंबर मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में ओनर का, तो उससे आप फिर रब्ता कर सकते हैं या पे विज़िट भी कर सकते हैं। तो आइए फिर आपको जानवर दिखाते हैं जितने भी हैं इनके पास। वाला काम नहीं होगा ना भाई, तेल डालता नहीं है बाकी, लेकिन उनके भी गाड़ी जो बछड़ा है ये सब बछड़ों में से बारी बछड़ा है इनका, ये आप देख सकते हो माशाल्लाह। बाकी एक और आ रहा है, वो भी आपको दिखाते हैं। ये बछड़ा है, ये दांतों में 4 है। ये माशाल्लाह खूबसूरत बच्चा है इनका। दोनों बड़े मस्त बछड़े हैं, मस्ती कर रहे हैं ये वाला और एक वो। क्या है रहमत भाई? दो दांत है? ये दांतों में 2 है। इस टाइम जो ये बाहर निकालते हैं आराम करने के लिए यहीं पर, तो आपको एक झलक दिखा दूँ। बाकी जो अंदर कुछ बंधे हुए और ये सारे। बाकी एक ये बछड़ा है माशाल्लाह, ये तो अगले साल के लिए ये भी कीरा है। बाकी और भी जानवर हैं इनके पास अगले साल के लिए, वो भी दिखाएंगे आपको। ये भी है, बाकी इनके पास बकरे वकरे भी है, कुछ ज़्यादा नहीं। ये बाकी एक बच्चा ये है। और एक ये वाला है माशाल्लाह, ये भी खूबसूरत बछड़ा है इनका। ठीक हो गया। बाकी एक ये बंधा हुआ है इस तरफ, बाकी जो उस तरफ वाले
ये कुछ गाय है, बाकी उस तरफ जितना भी है वो सारे अगले साल के लिए छोटे बच्चे भी तैयार होंगे। तो फिर यहीं पे मैं वीडियो को एंड करता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में फिर आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए फिर अल्लाह हाफिज़।